सो फाइनली बर्ड्स रूम में एंट्री हो गया है न्यू मेंबर का। सो कुछ दिनों से आप में से बहुत सारे लोग बस एक ही कमेंट कर रहे थे कि एक बजीज बर्ड के बेबी को भी टेम करके दिखाओ। तो हाँ जी मित्रों, आज फाइनली बजीज बर्ड को ले ही आया। सो कुछ ही दिन पहले मैं एक अंकल के बर्ड सेटअप में गया था और वहाँ पे जाके मैंने बहुत सारे क्यूट से बजीज बर्ड देखे थे। तो वहाँ से मैंने अपने लिए भी एक पेयर बजीज बर्ड ले ही आया। और हाँ दोस्तों, आप लोगों में से जो ओल्ड सब्सक्राइबर है उन लोगों को तो शायद याद ही होगा कि मेरे छत के ऊपर एक बजीज बर्ड का कॉलोनी भी था, लेकिन वहाँ पे वायरस इन्फेक्टेड होकर मेरे 40 पेयर बजीज बर्ड का ही डेथ हो गया था। सो मेरी कॉलोनी के सारे बर्ड्स का डेथ होने के बाद मैंने बजीज बर्ड को रखना ही छोड़ दिया था। सो आज करीब 1 साल बाद मैं फिर से बजीज बर्ड को मेरे सेटअप पे ला रहा हूँ आप लोगों के कहने पर ही। और हाँ दोस्तों, बजीज बर्ड का सुपर डुपर ब्रीडिंग पाने के लिए जो मेडिसिन का यूज करना होता है उन लोगों को मैंने वीडियो के लेफ्ट साइड में टैग कर दिया है। आप लोग एक बार अपने हिसाब से जरूर चेक कर लेना।